तुम जिसकी मृत्यु पर रो रहे हो, शोक मना रहे हो, तुम्हें पता है वह प्राकृतिक प्रक्रिया का एक हिस्सा जिसे सत्य मान कर स्वीकार किया और नाना प्रकार के उपद्रव से मुक्त हुआ, वह तो शांत है, वह तो स्थिर है, वह आनंद में है। लेकिन तुम पश्चाताप कर रहे हो, तुम रो रहे हो। किसी के मृत्यु पर इस तरह विलाप करना कदापि उचित नहीं है। ध्यान रखना, एक दिन हर किसी को मरना है, यह सत्य है। बाकी अन्य बातें कि बीमारी हो गई, बुढ़ापा आ गया, दुर्घटना हो गई या अन्य कारण, शोक से, चिंता से, लालच से, घात से, आघात से, ब्ला ब्ला, जाने कितने ही कारण तुम पेश करो और कहो कि वह व्यक्ति फलाने कारण से मर गया। सच तो यही है, आज नहीं तो कल हर किसी को मरना है। इसलिए मृत्यु को किसी कारक या कारण में बांधना उचित नहीं है और ना ही उस पर पश्चाताप करना, विलाप करना, दुख प्रकट करना या रोना, ये कदापि उचित नहीं है। यह एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। हाँ, यह एक प्राकृतिक प्रक्रिया है। जन्म लेना और मृत्यु को प्राप्त करना। यदि तुम्हें कुछ करना था या करना है अब भी, तो ये समझ लो कि जीवन और मृत्यु के बीच में, जन्म और मरण के बीच में जो समय है वह लिमिटेड है, गिना चुना समय है। उसमें तुम्हारे लिए अनलिमिटेड काम काज हैं। जागृत रहते हुए तुम जो कर सकते हो वह करो। और क्या कर सकते हो? वह यह कि जिस प्राकृतिक प्रक्रिया से तुम्हारा प्रादुर्भाव हुआ है, उसी प्राकृतिक प्रक्रिया से तुम्हारा अंत भी होगा। तो बेहतर है कि इस प्रकृति को समझो, अपने जीवन को, जन्म को समझो। तुम्हारे जीवन का उद्देश्य कदापि विलाप करना, रोना, पश्चाताप करना नहीं होना चाहिए। तुम्हारे जीवन का उद्देश्य ऐसा हो कि प्रकृति तुम्हें हर वह चीज उपलब्ध कराए और तुम प्रकृति में अन्य के लिए हर वो चीज उपलब्ध कराओ। अर्थात तुम प्रकृति के पूरक बनो, क्योंकि सच तो यही है कि तुम प्रकृति का ही एक हिस्सा हो। तुम जिसका हिस्सा हो, तुमने उसके लिए क्या किया, इसका अवलोकन करो, चिंतन करो, इसके लिए जीवित रहो। यदि तुम अपने टास्क को समझ गए कि तुम क्यों हो, तुम्हारा वजूद क्यों है, तो ध्यान रखना, यह जीवन और मृत्यु का जो क्रम है उसमें एक छलांग ऊपर लगा करके तुम मोक्ष को प्राप्त कर सकते हो। अन्यथा कर्म के बंधन में बंधे हुए बारंबार तुम्हारा जन्म होगा, बार बार तुम रोओगे, बार बार तुम मरोगे और तुम्हारे मरने पे तुम्हारे अपने रोते रहेंगे। इस भवसागर से पार होना है तो प्राकृतिक, नैसर्गिक सत्य के साथ रहो। आशीर्वाद। महादेव शंभो। हरि ओम तत्सत।